साउंड ऑफ वाइंड हाउलिंग एरिली। रोशनी, क्या तुमने मिया फोन पे कोई मिस्ड कॉल देखा? अजीब था, मैंने तो कॉल किया ही नहीं था। फुटस्टेप्स अप्रोचिंग, ऐसा लगता है जैसे कोई बाहर खड़ा है। डोर क्रीक, ये दरवाजा तो मैंने बंद किया था। रोशनी, आओ देखो तो ज़ारा कौन है। सडन साइलेंस। रोशनी, कहाँ गई तुम? विस्पर, barely ऑडिबल, वो तो अब कभी नहीं जाएगी। फुटस्टेप्स, क्लोजर नाउ, बट नॉट ह्यूमन। रोशनी के अंदर अब कोई और है। तुम कब तक रोक पाओगे इसे?